Yo, what's up guys? Came to Spirals welcome to our channel Farmer Gaming। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਟਰੈਕਟਰ ਤੇ। ਇਹਨੇ ਆਖਿਆ ਟਰੈਕਟਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ੋਰ ਮਾਰਦਾ ਘਰ ਵਿੱਚ। ਟਰਾਲੀ ਆਪਣੀ ਖਾਲੀ ਹੈ, ਵੱਡੀ ਵਾਲੀ ਟਰਾਲੀ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਰਾਜ ਟਰੈਕਟਰ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। ਇਹਨੇ ਕੀ ਕਰਤਾ, ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਵਰਗਾ ਟੈਸਟ ਹੋਏਗਾ। ਇਹਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਜ਼ੋਰ ਮਾਰਦਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਗਿਆ ਸਵਰਾਜ। ਚਲੋ ਇਹਨੂੰ ਵਾੜੀਏ ਗਾਰੇ 'ਚ। ਵੜਤੀ ਗਿਆ ਹੈ ਗਾਈਸ। ਅਜੇ ਤੱਕ ਤੇ ਸਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਤੁਰਨ ਦਿਆ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਇਸ ਵਾਰੀ ਟਰੈਕਟਰ ਆ ਕੇ ਫਸਦੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਇਹਨੇ ਇਹ ਕੀ ਕਰਤਾ, ਇਹ ਬੜੀ ਨਹੀਂ ਗਾਈਸ, ਫਸ ਚੁੱਕੀ ਆ ਟਰਾਲੀ। ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਟਾਇਰ ਹਵਾ ਜਾ ਚੱਕਾ ਸਾਰੇ ਇਤਨੇ ਹਿੱਲੇ ਗਾਈਸ। ਚੱਕਾ ਸਾਰੇ भी गैस पूरा फंस चुके हैं। ट्रैक्टर कुछ भी नहीं कर पाएगा। आगे गैस सारे घूमी जा रहे हैं। टायर भी घूम रहा, पूरी नोच ज़्यादा तेज घूम गया। और गैस फंस चुकी ट्राली। हम की करिए, देख सकते हो तुम, फंस चुकी ट्राली। चलो बहने हम ट्रैक्टर से बहने जी निकल गए। बंदा साडा बैक फ्लिपां नहीं मारियां उनका। ट्रैक्टर टायर से कर सकते हैं। चलो बहने बंद गए दुकान पर बह गए हैं इस ट्रैक्टर के। बैठ नहीं जा रहा भाई ट्रैक्टर में, आगे नहीं पीछे। गाइस खुल ही नहीं रहा, ट्राली आ रखी है। गाइस दोबारा ट्रैक्टर में ਇਹ ਤਾਂ ਫੇਰ ਹੋ ਗਈ ਗਾइस चैलेंज। चलो दूसरा ट्रैक्टर लेने मेरे भरावे मीशो वाला आ चुका है। हम ट्रैक्टर चाहिए चलो फिर पाइए ट्राली पिछे करिए ड्राइव। लो भाई हम पान लगे हैं डायरेक्ट। उसके बाद इसका 10 ट्रैक्टर करांगा। उसके बाद वीडियो का लाइक में रखा जो लाइक पूरा हो गया जो उदो जोड़े ट्रैक्टर में तुम कमेंट किए होंगे वो ट्रैक्टर में करांगे ट्राई। चलो गाइस जूनियर भी पाता आ गया गाइस। जूनियर का फर्स्ट गया वा शुरू ची खेली नहीं गया गल तो कुछ ही नहीं है। टोटे बुलाओ तो बड़ा जोर चोखा ही ज़्यादा लगेगा। ये आ गया बनी गल कहेंगे, ये बनी गल कहेंगे मेरे वीडियो जोर पाई मार रहा। इतने तक ट्रैक्टर कोई नहीं आ पाया। कहेंगे ट्रैक्टर ने अगले पासे ले आऊँगा। चलो पहाड़ तो चढ़ाता थोड़ा यार आ गया दम लाओ
लाइट भी नहीं पे गाइस पूरा पर गल नहीं बनती अग भी कट रहा गाइस पूरा देख सकते हो तुम बार बार चेक करवाया मैं इत्थे तक आ गया ट्रैक्टर गाइस एक ट्रैक्टर होर लेने चलो गाइस मैं चलिए आज न्यूज़ बोल रहा हूँ ठीक है मैं तो लाइव पूरा चलो गाइस मैं लो गाइस ये तो गाइस फर्स्ट भी आवाज है शायद हमने लास्ट होता रहता है जोर मार जोर देखो गाइस फर्स्ट भी आवाज ट्राई और 10 दिन 9 दिन लग के खेलनी 5 साल की चलो गाइस पता नहीं है तुम्हारे कितनी अन्नी गाइस दी वीडियो बढ़िया लगी हो तो उन्हें वीडियो लाइक करना भी लाइक जल्दी से कंप्लीट करा दो आज की वीडियो बढ़िया लगी हो गाइस तो लाइक सब्सक्राइब करके जरूर जाया 10 लाइक ज़्यादा लाइक के में 10 सब्सक्राइबर बनने चाहिए ने उस बाद जेडे तुम कमेंट करोगे ट्रैक्टर का नाम वही ट्रैक्टर में पा के चैनल गाइस थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग